दोस्तों क्या होता है कि क्लिनिकल प्रैक्टिस में कई बार पेशेंट्स जो होते हैं वह हमें टॉपिक दे जाते हैं। जैसे हम यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं तो वह उनसे हमें टॉपिक मिल जाता है। जैसे कि कुछ पेशेंट हैं जिनको खांसी रहती है लगातार में। जैसे आज एक पेशेंट आया, उसको लगातार में खांसी लगभग 15 दिन हुए हैं, तो उनको लगता है कि उनको ट्यूबरकुलोसिस हो गई है, उनको टीबी हो गई है। तो यहाँ पे आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एक नॉर्मल खांसी और ट्यूबरकुलोसिस में क्या क्या सिम्टम्स आते हैं। उसमें आप आसानी से पहचान सकते हैं कि आपके अंदर ये सिम्टम्स हैं तो आपको टीबी की जांच करानी चाहिए। तो दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर तरुण और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आज बात हो रही है सिंपल कफ, मतलब साधारण खांसी, और ट्यूबरकुलोसिस वाली खांसी, टीबी वाली खांसी। इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो जो नॉर्मली खांसी है विदाउट ट्यूबरकुलोसिस, वह आपको GERD की वजह से भी हो सकती है, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, जो हमें एक पेट की बीमारी होती है, जो इसोफेगस की बीमारी होती है। वहीं पर अस्थमेटिक प्रॉब्लम में आपको हो सकती है कि खांसी लगातार में उठ सकती है, ब्रोंकाइटिस में उठ सकती है, या फिर कोई भी अदर बीमारी है, कोई भी अदर थोड़ा बहुत इन्फेक्शन हुआ है या निमोनिया का इन्फेक्शन हुआ है, तो उसकी वजह से आपको खांसी उठ सकती है। जबकि ट्यूबरकुलोसिस में जो है उसका जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है वह मायोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलम इसका नाम है। और यह क्या होता है, इसके सिम्टम्स जो आते हैं वह आसानी से पहचाने जा सकते हैं। जैसे कि इसकी खांसी काफ़ी लंबे समय तक है, पेशेंट को एंटीबायोटिक्स दी गई हैं लेकिन उसको आराम नहीं हुआ है। खांसी को लगभग 1 से 2 महीने 3 महीने खींचते जा रहे हैं लेकिन पेशेंट ठीक नहीं हो पा रहा है। पेशेंट के अंदर ब्लडी कफ आने लगा है, उसको खांसी में खून आने लगा है, उसको फीवर रहने लगा है, उसके सीने में दर्द रहने लगा है, उसको ठंड लगती है, चिलीनेस उसको लगती है। तो उसकी बॉडी जो है कमज़ोर होने लगी है क्योंकि वह खाना नहीं खा रहा है, उसकी एपेटाइट बिल्कुल ख़त्म हो गई है, जिसकी वजह से उसको कमजोरी, फैटिक, चक्कर और उसका वेट लॉस होने लगा है। तो इसमें और जो सिम्टम्स हैं, नाइट स्वेटिंग इसमें एक बहुत मेन सिम्टम है कि रात में पसीना उसको बहुत ज़्यादा आता है, और खांसी काफ़ी लंबी समय से है और वह ठीक नहीं हो पा रही है। अगर ये सारे पिक्युलर सिम्टम आपके अंदर हैं जो मैंने आपको बताए हैं ट्यूबरकुलोसिस में, तो आपको जांच कराने की ज़रूरत है। अब बात आती है जांच की। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो टीबी के सिम्टम्स हैं ये आपको साधारण खांसी में नहीं मिलेंगे। साधारण खांसी 2-3 दिन, 4 दिन, 5 दिन रहेगी। एंटीबायोटिक्स लेंगे या फिर और कोई मेडिसिन लेंगे या फिर इवन आप कोई सिरप भी पी लेंगे तो वह ठीक हो जाती है। बट टीबी की खांसी ऐसे ठीक नहीं होती है, नॉर्मल एंटीबायोटिक से ठीक नहीं होती है। अब कंफर्म करने के लिए आप इसमें ब्लड की जांच करा सकते हैं, एक्सरे करा सकते हैं। ब्लड की जांच में अगर आप टीबी की जांच कराना चाहते हैं तो आप इसमें आप मेंटॉक्स टेस्ट करा सकते हैं, MX टेस्ट जिसको बोलते हैं। अपने आप CBC करा सकते हैं, इसमें कंप्लीट ब्लड चार्ट में आपका पता लगेगा कि इन्फेक्शन है कि नहीं है। एक आप टीबी गोल्ड के नाम से एक जाँच होती है, वह आप करवा सकते हैं। वहीं पे आप एक्सरे करा सकते हैं, जो कि अगर आपको ट्यूबरकुलोसिस है पॉजिटिव आएगा। जो कि अदर खांसी है, जो सिंपल वाली खांसी है, उसमें सारी चीज़ें नेगेटिव आएंगी। बस जो है आपका थोड़ा ESR वगैरह बढ़ सकता है ड्यू टू इन्फेक्शन। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है कि आप दोनों चीज़ें आसानी से समझ होंगे। तो दोस्तों मिलता हूँ कल किसी वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जो दोस्त चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें। आपके लिए मैं इस तरह से नए नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूँगा। मिलता हूँ कल किसी वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।